ये Vivo V5 है। इसका जो चार्जिंग जैक है वो टूट चुका है। इसका हम चार्जिंग जैक लगा कर दिखाएंगे। ये देखिए, इसके अंदर से जो चार्जिंग की पिन होती हैं वो निकल चुकी हैं। इसे हमने ओपन तो कर ही लिया था, ओपन तो आप भी कर लोगे, लेकिन हम जैक लगा कर दिखाते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। ये देखिए, ये नया जैक लिया हमने। अब हम इसे उतारेंगे। आपने जब भी किसी भी मोबाइल का चार्जिंग जैक लगाना है, ये पत्ते जो होते हैं इन्हें निकाल लें। जैसे नेटवर्क एंटीना है, इसे निकाल कर अच्छी तरह आराम से और चार्जिंग पत्ते को बाहर निकाल लें। अब हम इसे जूम करके आपको अच्छी तरह दिखाते हैं। ये देखिए, ये जैक का जो टूट चुका है। अब हम SMD का यूज करेंगे। हीट रखेंगे हम 250 पर। एयर 0। हीट कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, थोड़ी बहुत ही। अगर ज़्यादा हो जाती है तो फिर क्या होता है कि पत्ते का माइक वगैरह ख़राब हो जाता है। पत्ता जल भी सकता है अगर ज़्यादा हीट हो जाए तो। ये चार्जिंग जैक निकाल दिया। अब हम थोड़ी सी पेस्ट लगा देंगे इसके ऊपर। अब हम अच्छी तरह साफ कर देंगे। एक हम डब्बा रख लेते हैं ताकि आपको अच्छी तरह प्रॉपर जूम करके दिखे ये सारा। इसके ऊपर पत्ता रख के जैक लगा देते हैं। ये देखिए, अब साफ दिख रहा है। अब यहाँ सोल्डरिंग कर देंगे। ये देखिए, अब हम यहाँ सोल्डरिंग कर देंगे। ये देखिए, अब हम इसकी हल्की सी वही 250 पर हीट रख लेंगे SMD। इसके साथ जो हमारा जैक है वो जलेगा नहीं कम हीट पर। अगर ज़्यादा हीट कर देते हैं हम SMD की तो जल जाता है। एयर वगैरह भी 0 पर ही रखें, फिर जैक जो होगा वो एयर के साथ इधर उधर हो जाएगा। ये देख सकते हैं। अब आपने जो ये चार्जिंग जैक लग चुका है, इसके बैक साइड सोल्डरिंग कर देनी है ताकि इसकी जो पिन है सारी की सारी फिक्स हो जाएं। ये हल्की सी पेस्ट लगा देंगे। ये देखो,
अब यहाँ सोल्डरिंग लगा देंगे। ये देखो ये सोल्डरिंग अच्छी तरह हो चुकी है। ये देख सकते हैं ये अच्छी तरह सोल्डरिंग हो चुकी है। अब हम ये जो चार्जिंग पत्ता है इसको इसके अंदर लगा देंगे। जैक प्रॉपर लग चुका है। अब आपको चेक करा देते हैं। ये एसएमडी के साथ जैक लगाने का ये फ़ायदा होता है कि ये जैक जल्दी ख़राब नहीं होता, क्योंकि सोल्डरिंग वगैरह प्रॉपर लग जाता है इसके अंदर। ये देख सकते हैं ये हमारा जो चार्जिंग जैक है वो चल चुका है। ये अब आपको एक बार और चेक करा देते क्योंकि हमारे कॉल आ चुकी, फ़ोन आ गया था कस्टमर का। ये अब चेक कर सकते हैं अच्छी तरह। ये हमारा मोबाइल प्रॉपर वर्क कर रहा है। हमें चार्जिंग पत्ता किसी भी मोबाइल का अगर जैक ख़राब है तो उसके अंदर पत्ता है, क्योंकि अब तकरीबन सारे मोबाइल में पत्ता ही आ गया, तो हमें पत्ता चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। चार्जिंग जैक चेंज कर लें, उससे आपका मोबाइल अच्छी तरह चल जाएगा। क्योंकि अगर हम कोई पत्ता लगाते हैं, कॉपी पत्ता ही मिलेगा, ओरिजिनल तो मिलता नहीं। उसमें कई बारी दिक्कत होता है, माइक की दिक्कत आ जाती है, जैसे एंटीना वायर इसमें दिक्कत आ जाती है, रिंगर नहीं चलता, कई तरह की दिक्कत आ जाती है, हेडफोन नहीं चलता, क्योंकि सारा चीज़ ही जो चार्जिंग पत्ते के अंदर आ चुकी है। ये आपको एक बार और चेक करा देते हैं हम चार्जिंग को बंद करके। ये देख सकते हैं हमारा मोबाइल है जो प्रॉपर वर्क कर रहा है, इसका चार्जिंग जैक प्रॉपर चल रहा है। और हमारी हाथ जोड़ के बेनती है, आपके अपने ही इलेक्ट्रॉनिक 13 चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि भाई वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है भाई। आपसे हाथ जोड़ के विनती है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपके चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद सर।